इस वक्त यूपी से एक बड़ी खबर आपको हम दे दें। यूपी में कोडीन कफ सिरप मामले में बड़ी कार्रवाई हुई है। वाराणसी पुलिस ने मामले में 2 और गिरफ्तारियां की हैं। मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल का मौसेरा भाई आदित्य गिरफ्तार किया गया है। कोडीन कफ सिरप मामले में आरोपी राहुल यादव को भी गिरफ्तार किया गया। काले धन को सफेद बनाने का इन दोनों पर ही आरोप है। दोनों ने गैर कानूनी ढंग से 10 करोड़ की हेराफेरी की थी। ये बात भी सामने आई, जिसके बाद इनको गिरफ्तार किया गया है। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।